सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। हमारी नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि बकरी का जो दूध है, एक तो इसको पीने जो हम पिएंगे हमें सवाब मिलेगा, सुन्नत भी पूरी होगी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और इसके अलावा इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, उन्हीं के ऊपर आज बात होगी। तो सबसे पहले मैं अपना तारफ़ करवा दूं। मेरा नाम है तारक चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल DGF। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक लाजमी करें। अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप में लाजमी शेयर करें। बकरी का दूध पीने वालों को सवाब तो मिलेगा ही, ग़िज़ाई एतबार से बच्चों, बूढ़ों और जवानों के लिए इससे बेहतर कोई और दूध नहीं है। जब से मार्केट में दूध के नाम पर जहर बिकना शुरू हुआ है और नाकिस दूध ने लोगों को परेशान कर रखा है, तब से वो मुतबादल के तौर पर एक ऐसे दूध की तलाश में हैं लोग, जो ग़िज़ाई एतबार से ज़्यादा मुफीद भी हो और इन्हें ग्वालों और मुल्क कंपनियों पर इन्हिसार भी ना करना पड़े। तो जब ये एक सोच आती है एक आम आदमी की कि क्या करें, जो कम से कम भैंस या गाय है वो आपको 1 लाख से कम नहीं मिलेगी दूध देने वाली। तो तो वैसे बकरी पर नज़र जाती है इंसान की। वैसे भी जदीद तहकीक ने भी बकरी के दूध को सबसे बेहतरीन दूध करार दे रखा है। और बकरी का दूध पीना सुन्नत भी है और सेहत के इंतहाई मुफीद भी है। शहरों में तो बकरी का दूध मिलना मुहाल हो चुका है और आज की जो नौजवान नस्ल है, शायद ही ये बात जानती हो कि बकरी का दूध पिया भी जा सकता है। लेकिन अगर वो बकरी का दूध पीना शुरू कर दें तो इनकी सेहत काबिल रश्क हो जाएगी। बकरी के दूध की ग़िज़ाई अहमियत का अंदाज़ा इसकी फ़जीलत से लगाया जा सकता है कि अल्लाह के प्यारे अंबिया इकराम बकरियां चराया करते और इनके दूध पर गुज़र बसर करते थे। ज़माना कदीम से बकरी के दूध को दूसरे दूधों पर अहमियत देते आए हैं लोग। ये तो आज इस दौर की बात है कि हमने दूध को जो है वो गाय या भैंस का दूध सबसे ऊपर हम लेके आ गए हैं। बल्कि आजकल तो हम दूध से ऊपर पेप्सी की बोतल को लेके आ गए हैं। कोका कोला, जो भी ये मशरूब हैं हमारे, हम इनको फर्स्ट नंबर पे रखते हैं। और अगर हमें कभी चॉइस का मौका मिल जाए कि भाई आप दूध पिएंगे या बोतल, तो हम सबसे पहले हमारा हाथ जो है वो पेप्सी पर ही आएगा। शायद आज की जो नौजवान है वो इस चीज़ से वाकिफ़ भी नहीं है। तो बकरी का दूध बच्चे की नशो-नुमा के लिए ज़्यादा ग़िज़ाइयत बख्श है, क्योंकि ज़्यादा हज़म होता है और इससे मैदा और आंतड़ियाँ बार बार ख़राब नहीं होती। बिलखसूस ऐसे मरीज़ इससे फ़ायदा उठा सकते हैं जिनकी नशो-नुमा रुक जाए। तहकीकात के मुताबिक बकरी का दूध दिल के जरासीम से खाली होता है, बल्कि ऐसे जरासीम का मुकाबला करता है और तबाहशुदा टिश्यू को दोबारा नशो-नुमा देने में नुमायाँ हिस्सा लेता है। जिन बच्चों के गले जल्द ख़राब होते हैं, इन्हें ख़ास तौर पर बकरी का दूध पिलाना चाहिए। इससे बगलम पैदा नहीं होता। जदीद तहकीक के मुताबिक जिन लोगों को लैक्टोज़ प्रॉब्लम हो और इनकी आंतें गाय और भैंस के दूध को हज़म नहीं कर सकती, इन्हें बकरी का दूध पीना चाहिए। जो डॉक्टर हज़रात हैं या माहिर हैं, उन्होंने बकरी के दूध को गाय के दूध पर अफ़ज़ल करार दिया है। ख़ास तौर पर दिमागी काम करने वालों के लिए बकरी के दूध से बेहतर कोई और ग़िज़ा नहीं। बकरी के दूध की ख़ासियत ये भी है कि इससे पीने वाले के बदन की जिल्द बहुत नरम और मुलायम हो जाती है, कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता और जिस्म में एलर्जीज़ से लड़ने की क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ जाती है। तो इतने फ़ायदे हैं बकरी के दूध के
تو میں امید کرتا ہوں دوستو آپ کو ہماری آج کی جو ویڈیو ہے، ہمارا ٹاپک ہے، ضرور آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو ہماری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سپورٹ لازمی کریں، اس کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور اپنا بہت سا خیال رکھنا۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔